दोस्तों दुनिया भर में बहुत सी ऐसी जगह है जो रहस्यों से भरी पड़ी है। इनमें से कई जगहों के रहस्यों को वैज्ञानिक आज तक भी सुलझा नहीं पाए। ऐसा ही एक रहस्य अंटार्कटिका का टेलर ग्लेशियर है। इस ग्लेशियर से बहते एक झरने से खून की तरह लाल पानी बहता है। हालांकि वैज्ञानिकों ने इस पर कई शोध किए लेकिन कोई निश्चित नतीजा नहीं निकाल पाए। नई रिसर्च में सामने आया था कि इस पानी में आयरन ऑक्साइड की भरपूर मात्रा है। इसकी वजह से यहाँ का पानी लाल रंग का होता है। लेकिन कुछ लोगों का तो यहाँ तक विश्वास है कि यहाँ पर कोई आत्मा रहती है और इस आत्मा की वजह से यहाँ के पानी का रंग लाल है। दोस्तों आपका इस बारे में क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय।